Okay, our today's new chapter is human health and diseases, madam. Okay, so today we discuss the introduction of the disease health and the brief introduction of the two to three diseases, madam. So first of all, what is health, madam? Health is to work there. Okay, you all are healthy. Yes, Parmi. Yes, sir. बोलते बेटा अगर बात मैंने सरप्राइज बोलते बोलते Yes, sir. ना आवाज की आवाज में एको ज्वाइन नहीं नहीं चल रहा रेडियो रेडियो ओके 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 Yes, madam. Yes, sir. Bolo, madam. Are you healthy? Are you going to answer to aap? Yes or no? No. How? I don't know. Janvi, are you healthy? Yes. Yes. Okay. Vidisha, answer up. Vidisha? Yes, sir. Bol, but are you healthy? No, sir. So, Dhavijay? Why not? So, kya healthy rahi? Sir, kya corona kya koi rehwa de healthy? Healthy nahi rehwa de. Okay, beta. Listen, actually health, health matlab a person is well-being with them socially, economically, mentally and physically, then we can say that he or she is healthy. Okay, suppose tame humko ki mane body thi hame fit chahiye, physically we are fit. Okay, but you have a stress. Okay, like humna ho tumne ko ke je bhi aa tamaro lecture pate hai એવી તમારી એક એક્ઝામ છે કે સરપ્રાઈઝ એક્ઝામ સો નાઉ યુ આર સ્ટ્રેસ્ડ સો સ્ટ્રેસ ઇઝ અ વન ઓફ ધી બિગેસ્ટ કોઝ ઓફ ધી હેલ્થ ડિઝીઝ કે એટલે ક્યાંય પણ કોઈ બી પર્સન છે ને બેટા હેલ્ધી છે જ નહીં ક્યાંક ને ક્યાંક તો તમારા મગજની અંદર સ્ટ્રેસ છે જ જ્યારે તમે સ્ટ્રેસ ફ્રી હો ફિઝિકલી ફિટ હો ઇકોનોમિકલી તમે વેલ સેટલ્ડ હો કે સોશિયલી વેલ હો then and then we can say that you are a healthy being okay ana baddu ek sathe hovu that is too difficult okay so health for a long time was considered as a state of the body and mind yani beta it is not only the physically fit it is the state of the body yani aap body se fit ho physically fit ho as well as mind yani stress where there was a balance of certain humors okay yani beta ye agar aap mentally ekdam fit ho physically fit ho then we can say that the person is healthy person early greek like hippocrates as well as the indian ayurveda system of the medicine asserted it was thought that the person with the black bile belong to a hot personality and would have a fever beta aapne kabhi observe kiya hoga if you have a fever then your urine color is yellow sometime you have a more fever like in a malaria okay your urine color is dark brown in color
how it will be possible? That is black bile, because as your body temperature is increased, when your body temperature is increased, when your body temperature is increased, what happened, beta? It will RBC get ruptured. RBC क्या होंगे बेटा? Ruptured हो जाएंगे. And once the RBC get ruptured, the bile is formed. Bilirubin and biliverdin बेटा ज्यादा form होंगे. And this bile gives the yellow color of urine. Urine का जो yellow color होता है, that is due to the bile बेटा. Okay? So black bile belong to the personality, hot personality. यानी बेटा जिसको fever है. ओके उसमें ब्लैक बाइल होगा. दिस आइडिया वाज अराइव्ड बाय एट बाय द प्योर रिफ्लेक्टिव थॉट. एंड बेटा दैट इज जस्ट अ थॉट प्रेजेंट इन द आयुर्वेदा एज वेल एज द हिप्पोक्रेट. एट दैट टाइम देयर वाज नो एनी फिजिकल और द एक्सपेरिमेंटल प्रूफ ऑफ दिस ब्लैक बाइल. ओके सिर्फ उन्होंने ऐसा बोला कि भाई अगर फीवर होगा तो ब्लैक बाइल होगा. द डिस्कवरी ऑफ द ब्लड सर्कुलेशन बाय विलियम हार्वे. Actually, what is William Harvey is the father of, he is the sir. Yes, beta. Sir, slide not dekha di. Slide not dekha di. Okay, ab dekha hai beta. Yes, sir. Yes. So, beta, William Harvey is the father of angiology. William Harvey is the father of angiology. Angiology मतलब बेटा study of blood vessels. Angiology. यानी बेटा first time the discovery of the blood circulation by William Harvey using the experimental method and the demonstration of normal body temperature in the person with the black bile using the thermometer and disproved the good humor hypothesis of the health. यानी बेटा उन्होंने क्या किया विलियम हार्वे ने थर्मोमीटर से नॉर्मल पर्सन का बॉडी टेम्परेचर मेजर किया और जिसका ब्लैक बाइल था मतलब जिसका यूरिन येलो आता था ब्राउन आता था उनका बॉडी टेम्परेचर मेजर किया. एंड फर्स्ट टाइम दिस विलियम हार्वे गेव द एक्सपेरिमेंटल प्रूफ ऑफ बॉडी टेम्परेचर. फिर उन्होंने बेटा बॉडी टेम्परेचर का एक्सपेरिमेंटल प्रूफ दिया. टूडे बेटा अभी हम सबको पता है बॉडी टेम्परेचर हमारा कितना होना चाहिए. एनीवन से नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर कितना होना चाहिए? 98. कितना? 98. ओके देव इफ योर अब बॉडी टेम्परेचर भी बेटा बहुत टाइप के होते हैं पता है. क्या आप ओरल बॉडी टेम्परेचर मेजर कर सकते हो मतलब हम थर्मोमीटर बेटा मुंह में रखते हैं. ओके दूसरा है बेटा एक्सिलरी बॉडी टेम्परेचर. एक्सिलरी मतलब आप कहां पर अंडर आर्म बेटा हम थर्मोमीटर रखते हैं. So these are the axillary body temperature. Okay. Third beta measure करते हैं body temperature rectal. Rectal body temperature मतलब measure in the anus. Anus में भी बेटा body temperature measure होता है. Okay. और अभी हम कोरोना में भी बेटा हर रोज body temperature जिसको कोरोना होता है या फिर घर में भी आप सबके घर में बेटा thermometer होगा. तो आप दो तरीकों से blood pressure ज्यादातर measure करते हैं. एक axillary यानी underarm और दूसरा आप क्या करते हो बेटा oral यानी जीप के नीचे टंग के नीचे रखते हैं हम बॉडी टेम्परेचर मेजर करते हैं. इफ योर बॉडी टेम्परेचर एक्सिलरी यानी आप अंडर आर्म अगर मेजर कर रहे हो और अंडर आर्म आपका बॉडी टेम्परेचर आ रहा है बेटा 99 देन यू हैव अ फीवर. ओके और अगर बेटा आप ओरली मेजर कर रहे हो और ओरली अगर बेटा आपका आ रहा है 100 देन यू हैव अ फीवर 100.1 और 2 देन यू हैव अ फीवर. यानी बॉडी टेम्परेचर हम किसको बेटा बोलते हैं कि ज्यादा बॉडी टेम्परेचर है. तो अगर एक्सिलरी यानी अंडर आर्म अगर आप बॉडी टेम्परेचर मेजर कर रहे हो एंड इट इज द 99 देन आप तुरंत बेटा आप मुंह के अंदर टंग के नीचे रख के बेटा टेम्परेचर मेजर करो वो होगा बेटा 102 जितना होगा. ओके तो क्यों बेटा? क्योंकि ऑलवेज इंटरनल बॉडी टेम्परेचर ज्यादा होता है एक्सटर्नल बॉडी टेम्परेचर से. बायोलॉजी स्टेटेड दैट द माइंड इन्फ्लुएंस थ्रू द न्यूरल सिस्टम एंडोक्राइन सिस्टम एंड इम्यून सिस्टम. यानी बेटा हमारी जो बॉडी है उसमें जो हमारा थॉट प्रोसेस है पूरी जो हमारी बॉडी में जो सिस्टम कंट्रोल होता है वो कैसे होता है बेटा? न्यूरोनल सिस्टम से और एंडोक्राइन सिस्टम से होता है.
as we discussed earlier in chapter number 21 and 22 in 11th standard, nervous system and endocrine system, these two systems are in our body which control and coordinate the all functions, as well as one more system, that is beta immune system, that we will discuss in this chapter. ये chapter में बेटा हम immune system discuss करेंगे, okay? कि immune system का main function क्या है? Our immune system maintain our health, okay? अभी बेटा 2 साल से, करीबन 1.5 साल से हम एक ही बात कर रहे हैं, immunity, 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 okay? पहले किसी को पता, बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे कि immunity क्या है, उसको कैसे maintain करते हैं किसी को नहीं पता, पर last 1.5 year से बेटा हम सब लोग एक ही सिस्टम के पीछे भाग रहे हैं, वो है इम्यूनिटी, okay? कुछ भी करके इम्यूनिटी बढ़ाओ. इफ योर इम्यूनिटी, इफ योर इम्यून पावर इज स्ट्रॉन्ग, okay, then our body defend against the various pathological diseases बेटा. Hence the mind and mental state can affect our health. अब बेटा ज्यादातर आपने अभी ये कोरोना में सुना भी होगा बेटा कि लोग मेंटली बहुत डिप्रेस हो जाते हैं, इसीलिए उनका जो डिजीज है बेटा रिकवर नहीं करती, ज्यादातर लोग बेटा वैसे ही मर रहे हैं कि आप अगर हॉस्पिटल में एडमिट कर दो तो हॉस्पिटल में आसपास उनको वही दिखने के लिए मिलता है. सब जगह बेटा देखो तो कोरोना के पेशेंट के सब जगह, कोई आज यहाँ डेथ हुआ, यहाँ डेथ हुआ. तो बेटा एक आप, मैं आप सबको यहाँ आज एक लेक्चर के थ्रू बेटा आप सबको एक चीज बताना चाहता हूँ कि एक ऐसा आपके घर में, आपके फैमिली मेंबर में जितने भी मोबाइल है के उन सबको बोलो बेटा एक पॉजिटिव थॉट स्टेटस में रखें, एक्सेप्ट नेगेटिव थॉट. तो क्या होगा बेटा, ये जो पॉजिटिव माइंड सेटअप होता है के, यानी जितना बेटा आपका माइंड स्ट्रेस से बाहर आएगा उतना बेटा आपका ये जो डिजीज है वो जल्दी क्योर होगा. क्योंकि बेटा हमने पढ़ा था एक हार्मोन है स्ट्रेस हार्मोन, पता है कौन सा? ग्लूकोकॉर्टिकॉइड. ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स एक्चुअली बेटा हमारे इम्यून सिस्टम को क्या करता है, डिक्रीज कर देता है. इम्यून सिस्टम को क्या करता है बेटा, वो डिक्रीज कर देता है. अब जब भी आप स्ट्रेस लेते हो तो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड बढ़ता है बेटा, और ग्लूकोकॉर्टिकॉइड बढ़ेगा तो योर इम्यून पावर विल बी डिक्रीज. इसीलिए ये स्ट्रेस से आप थोड़ा दूर रहो. ओके, नाउ हेल्थ इज अफेक्टेड बाय बेटा, तो हेल्थ जेनेटिक डिसऑर्डर हो सकते हैं बेटा, डेफिशिएंसी विथ which a child is born and deficiency defect which the child is inherent from the parents or from the both. Okay? Means बेटा simply genetic disorder मतलब बेटा कि child में पहले से ही कोई problem हो. For example बेटा मैं आपके साथ बात करूं तो genetic disorder is sickle cell anemia. Sickle cell anemia. तो ये बेटा एक genetic disorder है. Then hemophilia, ये सारे डिजीज बेटा हम पढ़ने वाले हैं जेनेटिक वाले चैप्टर में. तो बेटा अगर कोई जेनेटिक डिफेक्ट है या फिर कोई जीन बॉडी में डेफिशिएंसी है के? वो पेरेंट्स से भी आता है के? तो ऐसे बहुत सारे डिजीज हो सकते हैं जो हमारी बॉडी में बेटा जीन डिफेक्ट के लिए, जीन डेफिशिएंसी या जेनेटिक डिसऑर्डर बोल सकते हैं. डिजीज वैसे भी है बेटा जो इन्फेक्शियस है. अभी हम बात करें बेटा कोरोना, तो कोरोना कैसा है? इन्फेक्शियस, एक से दूसरे को लग सकता है. अब बेटा मलेरिया देखो तो मलेरिया भी कैसा है बेटा, तो इन्फेक्शियस है. अब बेटा टाइफॉइड भी देखो तो टाइफॉइड भी कैसा है, इन्फेक्शियस है. तो ये सारे इन्फेक्शियस डिजीज हैं. बहुत सारे डिजीज ऐसे भी है बेटा जो लाइफस्टाइल की वजह से होते हैं. फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊँ कि डायबिटीज, डायबिटीज एक्चुअली बेटा जो टाइप 2 डायबिटीज बोलते हैं हम, 40 के बाद होता है, वो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से होता है. अब हार्ट अटैक, तो हार्ट अटैक क्यों होता है बेटा? लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन की वजह से. ओके, यानी बेटा आप प्रॉपर डाइट नहीं ले रहे हो, प्रॉपर फूड नहीं ले रहे हो, प्रॉपर एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो. ओके, तो देखो बेटा लाइफस्टाइल इंक्लूडिंग द फूड एंड वाटर वी टेक, यानी आप कैसा फूड खा रहे हो, हेल्थी फूड खा रहे हो. अगर बेटा आप हर रोज जंक फूड खा रहे हो तो प्रॉब्लम होगा. आप कैसा पानी पी रहे हो, रेस्ट कितना ले रहे हो, यानी बेटा अभी आपकी एज में मिनिमम 7 आवर्स का स्लीप होना चाहिए, वो आप ले रहे हो. कई बार ऐसा भी होता है रात को 2-2 बजे तक काम करते हो, रात को 2-2 बजे तक आप कुछ भी करते हो, मोबाइल देखते हो या फिर कोई भी काम करते हो, सुबह आपको 8 बजे उठ जाना है. तो ये जो आपकी स्लीप साइकिल है बेटा वो डिस्टर्ब होगी तो भी बेटा डिजीज हो सकते हैं. अगर आप
दिन में बेटा आधे घंटे भी अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो तो भी प्रॉब्लम है. ओके, वी गिव टू आवर बॉडी, यानी क्या चीज आप अपनी बॉडी को दे रहे हो, फूड कैसा दे रहे हो, वो पानी कैसा दे रहे हो, रेस्ट दे रहे हो कि नहीं, एक्सरसाइज दे रहे हो कि नहीं. तो जो आप अपनी बॉडी को दोगे वैसे बेटा आपकी बॉडी क्या होगी, ट्रीट होगी. ओके, जैसे आप हैबिट में डालोगे वैसे बेटा आपका बॉडी ट्रेन होगा. तो बेटा लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से भी बहुत सारे डिजीज हो सकते हैं. ओके, अब बेटा सिंपल हम डेफिनेशन की बात करें, वी कुड बी डिफाइन द स्टेट ऑफ कंप्लीट फिजिकल मेंटल एंड सोशल वेल बीइंग. यानी बेटा जो पर्सन फिजिकली मेंटली एंड सोशली अगर वेल है देन वी कैन से द पर्सन इज हेल्दी. व्हेन अ पीपल आर हेल्दी दे आर मोर एफिशिएंट एट वर्क. अगर बेटा सोचो कि मुझे अभी सपोज सर दर्द है तो मैं लेक्चर जितना एफिशिएंसी से मुझे लेना चाहिए मैं नहीं ले पाऊंगा. मींस इफ द पीपल आर हेल्दी देन दे वर्क मोर एफिशिएंटली, दिस इंक्रीज द प्रोडक्टिविटी एंड ब्रिंग द इकोनॉमिकल प्रॉस्पेरिटी. यानी बेटा अगर पर्सन में पर्सन हेल्दी होगा बेटा तो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी. अगर आप भी हेल्दी होंगे बेटा तो आप अपना काम टाइम पे कर लोगे. पर अगर आपको सर दर्द है, आपको बदन में दर्द है, या फिर आपको जुकाम है, या फिर कोई प्रॉब्लम है बेटा, तो आप अपना काम उतनी एफिशिएंसी से नहीं करोगे. हेल्थ ऑल्सो इंक्रीज द लॉन्गिविटी ऑफ पीपल एंड रिड्यूस द इन्फेंट एंड मैटरनल मोर्टालिटी रेट. यानी बेटा हेल्दी है, अगर मैं आपको बताऊँ कि मदर अगर बेटा हेल्दी है तो उसका चाइल्ड जो होगा, बच्चा जो होगा वो भी हेल्दी होगा. तो बेटा जो मदर हेल्दी होगी तो मोर्टालिटी, जो मैटरनल मोर्टालिटी, इन्फेंट मोर्टालिटी जो होती है बेटा वो कम हो जाएगी. अभी रिसेंटली बेटा हम देखें तो मदर है, वो बहुत सारे मदर ऐसे हैं जो अनहेल्दी है, खाना प्रॉपर नहीं खाते, क्योंकि उनको अपने बॉडी वेट बढ़ जाने का बेटा एक दिमाग में थॉट रहता है तो खाना नहीं खाते. अनहेल्दी फीमेल बियर द चाइल्ड, वो प्रेग्नेंट है बेटा तो उसका बच्चा भी बेटा कैसा होगा, अनहेल्दी होगा. तो इन्फेंट मोर्टालिटी और मैटरनल मोर्टालिटी रेट भी बढ़ जाता है. यानी अगर आप हेल्दी हो तो पीपल का लाइफ साइकिल जो है, लाइफ स्पान है बेटा, लाइफ स्पान है वो बढ़ जाएगा. ओके, अगर लाइफ स्पान बढ़ेगा फिर रिड्यूस द इन्फेंट एंड मोर्टालिटी रेट. देन बेटा बैलेंस डाइट लेना चाहिए. अगर हेल्थी रहना है तो क्या करना पड़ेगा, बैलेंस डाइट लो. बैलेंस डाइट का मतलब क्या है बेटा, तो आप हर रोज कितना कार्बोहाइड्रेट ले रहे हो, प्रोटीन ले रहे हो, फैट ले रहे हो, प्रॉपर आप फ्रूट ले रहे हो कि नहीं, जूस ले रहे हो कि नहीं, ओके, आप मिल्क ले रहे हो कि नहीं. पर्सनल हाइजीन होना चाहिए बेटा, यानी आप हर रोज नहाते हो कि नहीं, पहली चीज ये. अभी तो कोरोना में कई सारे लोग मैंने ऐसे भी देखे हैं, मुझे पेरेंट्स का भी फोन आता है कि सर आप उसको बताओ कि वो पूरा दिन नहीं नहाता, रात को सिर्फ 6-7-8 बजे वो नहाता है, फिर जाके सो जाता है. तो बेटा पर्सनल हाइजीन भी उतना जरूरी है, रेगुलर एक्सरसाइज भी उतना जरूरी है. इफ यू आर मेंटेन आवर गुड हेल्थ, अगर बेटा हम अगर प्रॉपर हेल्थ मेंटेन करना चाहते हैं तो ये सारी चीजें करना जरूरी है. योगा करो बेटा रेगुलर, एटलीस्ट 15-20 मिनट्स आप योगा करो. योगा में बेटा ऐसा जरूरी है कि आप बहुत ही जबरदस्त योगा करो जिससे आपका बॉडी बिल्डिंग हो जाए, बॉडी बिल्डअप नहीं करना है, सिर्फ आप बेटा ब्रीदिंग एक्सरसाइज करो. ओके, हैज बीन प्रैक्टिसाइड, यानी योगा अगर आप बेटा प्रैक्टिस में रखोगे तो आपके बॉडी में बहुत सारे ऐसे टॉक्सिक मटेरियल होंगे बेटा, वो योगा से भी बेटा वो न्यूट्रलाइज हो जाते हैं. अवेयरनेस अबाउट द डिजीज एंड देयर इफेक्ट ऑन द डिफरेंट बॉडीली फंक्शंस, यानी बेटा अवेयरनेस क्रिएट करो. जैसे आपको बताओ कि ये कोरोना आया तो गवर्नमेंट ने मोबाइल में एक टोन चालू कर दिया था ट्यून, तो वो अवेयरनेस है बेटा कि कोरोना के बचने के लिए क्या करना है, एक्चुअली उसका बॉडी पे क्या इफेक्ट होता है. तो बेटा आपने देखा होगा न्यूज़पेपर में, रेडियो में, सब जगह आता है कि आपको अगर सर्दी है, आपको अगर ताव है, आपको बॉडी है क्या, ओके, आपको खांसी है, तो ये सारे सिम्टम्स है. यानी डिजीज के बारे में बेटा अवेयरनेस क्रिएट करना. फिर दूसरा देखो बेटा वैक्सीनेशन के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना. अभी आप देखो वैक्सीन आ गई है तो मोबाइल ट्यून चेंज हो गया है, वैक्सीन लो वैक्सीन लो वैक्सीन लो करते हैं. तो बेटा वैक्सीनेशन के बारे में भी पता होना चाहिए. अगेंस्ट द इन्फेक्शियस डिजीज प्रॉपर डिस्पोजल ऑफ द वेस्ट, यानी बेटा सिंपली अब कोरोना अगर आपके घर में या फिर आपके फैमिली में किसी को हुआ है तो उसको अगर हम क्वारंटाइन रखते हैं तो उसकी चीजें कैसे वेस्ट करनी है, उससे इन्फेक्शन फैले नहीं, वो ध्यान रखना है. ओके, अगर किसी को टाइफाइड है बेटा, अभी कोरोना में तो सब लोग ध्यान रखते हैं, पर अगर किसी को टाइफाइड है तो हम कहीं पर, अगर छोटे बच्चे को टाइफाइड है, सोच लो कि 2 साल के बच्चे को टाइफाइड है, 1 साल के बच्चे को टाइफाइड है, तो वो क्या करेगा बेटा, वो डायपर में ही
टॉयलेट कर लेगा, डायपर में ही बेटा वो स्टूल डाल देगा, तो उससे क्या होगा, उसके स्टूल में बेटा बैक्टीरिया होता है, और जब उसकी मदर वो डायपर निकालती है और फेंकती है, अगर प्रॉपर डिस्पोजल नहीं हुआ बेटा तो उससे इन्फेक्शन लगने के चांसेस बढ़ जाएंगे। यानी बेटा ये सारी चीजें दिमाग में रखनी बहुत जरूरी है कि अगर बच्चे को कोई भी डिजीज है, अगर बच्चे को कोई भी डिजीज है कि ये डिजीज कैसे फैलता है, तो बच्चे हो या बड़े हो, ओके, तो ड्यूरिंग द इंफेक्शियस डिजीज आपको अपना वेस्ट जो है, यूरिनल वेस्ट है, टॉयलेट वेस्ट है, आपके कपड़े हैं, वो सारी चीजें बेटा आपको कैसे क्लीन करनी है, कैसे उसको स्टरलाइज करना है, वो सब चीजें जाननी जरूरी है। अभी हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ कोरोना के बारे में जानते हैं कि कोरोना फैले नहीं, इसलिए घर से आने के बाद तुरंत नहा लो, के कपड़े गर्म पानी में डाल दो, वो सब हम कोरोना के लिए कर रहे हैं, पर क्या यही चीजें हम टाइफाइड के लिए कर रहे हैं, यही चीजें हम मलेरिया के लिए कर रहे हैं, यही चीजें हम कोलेरा के लिए कर रहे हैं, तो ये सारी चीजें बेटा जानना बहुत जरूरी है। कंट्रोल ऑफ वेक्टर, वेक्टर का मतलब है बेटा डिजीज जिससे स्प्रेड होता है। अब देखो मैं आपको बताऊं कि मलेरिया मॉस्किटो से होता है, तो बेटा आप कंट्रोल करो कि आपके घर में मॉस्किटो ही ना हो, पता चले तो उसको कंट्रोल करो। मेंटेनेंस ऑफ हाइजीन फूड, घर में हाइजीनिक फूड रखो। वाटर रिसोर्सेज, यानी जो जहां से बेटा आपके घर में पानी आता है, अगर आप फ्लैट में रह रहे हो तो जो भी कॉमन टैंक है बेटा उसको पीरियोडिकली प्रॉपर वॉश करो, उसमें डिसइंफेक्टेंट डालो, तो ये सारी चीजें बेटा करना बहुत जरूरी है फॉर अचीविंग दी गुड हेल्थ, अच्छी हेल्थ के लिए सारी चीजें जरूरी है बेटा। क्लियर, नेक्स्ट पॉइंट देखिए बेटा। सो मेनली देयर आर टू टाइप ऑफ द डिजीज, व्हेन द फंक्शनिंग ऑफ वन और मोर ऑर्गन और द सिस्टम ऑफ द बॉडी इज एडवर्सली अफेक्टेड। यानी बेटा अगर आपकी बॉडी में कोई ऑर्गन प्रॉपर काम नहीं कर रहा या फिर एडवर्स काम कर रहा है, ओके, वेरियस साइन एंड सिम्टम्स आए, बुखार आए, पेट में दर्द हो, जुकाम हो जाए, खांसी हो, सर्दी हो, स्कूल ब्लैक आए, यूरिन येलो आए, तो ये सारे बेटा सिम्टम्स हैं, ये सारे सिम्टम्स जो है कि अगर कोई भी सिम्टम्स आ रहा है देन वी सेज दैट वी आर नॉट हेल्दी। कोई भी अगर बॉडी में चेंज हो रहा है देन वी कैन से दैट वी आर नॉट हेल्दी, वी हैव अ डिजीज, ओके, तो तुरंत बेटा उसको डायग्नोस करना है। तो मेनली टू टाइप के डिजीज है, इन्फेक्शियस एंड नॉन इन्फेक्शियस। इन्फेक्शियस सबसे पॉपुलर अभी चल रहा है वो कोरोना, मलेरिया, टाइफोइड, न्यूमोनिया, तो ये सारे इन्फेक्शियस है। नॉन इन्फेक्शियस बेटा मतलब डायबिटीज इज नॉन इन्फेक्शियस, ऐसा नहीं है किसी डायबिटीज वाले के पास जाके बैठ जाओ खुद को भी डायबिटीज हो जाएगी, तो डायबिटीज नॉन इन्फेक्शियस है बेटा। कैंसर इज ऑल्सो नॉन इन्फेक्शियस, कैंसर भी बेटा इन्फेक्शियस नहीं है। चलिए, सो इन्फेक्शियस एंड नॉन इन्फेक्शियस दो टाइप के डिजीज है। तो बेटा देखो, डिजीज विच आर इजिली ट्रांसमिटेड फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन, यानी एक बंदे से दूसरे में ट्रांसफर हो, उसको बेटा इन्फेक्शियस डिजीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा उसको? इन्फेक्शियस डिजीज बोलते हैं। एंड द इन्फेक्शियस डिजीज आर वेरी कॉमन एंड एवरी वन ऑफ अस सफर फ्रॉम दिस, यानी कहीं ना कहीं बेटा हम इन्फेक्शियस डिजीज से सफर हुए ही होंगे। मलेरिया हुआ है, टाइफॉइड हुआ है, कोरोना हुआ है, कॉलेरा हुआ है, ये सारे इन्फेक्शियस डिजीज है। और इन्फेक्शियस में बेटा सबसे फैटल यहाँ दिया हुआ है एड्स, एड्स इज ऑल्सो द इन्फेक्शियस डिजीज, पर अभी फैटल, फैटल यानी जानलेवा, तो अभी बेटा कोरोना भी लिख सकते हैं बेटा, वो भी फैटल है। अमोंग द नॉन इन्फेक्शियस डिजीज आर द कैंसर, वो भी नॉन इन्फेक्शियस है बेटा, ओके। ड्रग एंड अल्कोहल अब्यूज ऑल्सो अफेक्ट आर हेल्थ, यानी बेटा अगर आप कोई ड्रग्स ले रहे हो, अल्कोहल ले रहे हो, वो भी बेटा आपकी हेल्थ पे अफेक्ट करेंगे, ओके। नाउ अब ये डिजीज किससे होता है बेटा, तो हो सकता है वाइड रेंज ऑफ ऑर्गेनिजम्स रिस्पॉन्सिबल फॉर डिजीज बेटा। बैक्टीरिया से होता है, वायरस से होता है, फंगजाई से होता है, प्रोटोजोन से होता है, हेलमिंथ वॉर्म से होता है, ये सारे बेटा क्या है, पैथोजन से। पैथोजन मतलब बेटा द एजेंट विच कॉज द डिजीज, सच डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म, यानी बेटा जो ऑर्गेनिज्म डिजीज करते हैं, जैसे बेटा कोरोना वायरस से कोरोना होता है, तो बेटा वो क्या हुआ, वायरस जो है वो पैथोजन हुआ। टाइफॉइड से बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से टाइफॉइड होता है बेटा, तो वो पैथोजन हुआ। यानी जो भी बेटा
ऑर्गेनिज्म है जो डिजीज कॉज करता है उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, पैथोजन बोलते हैं. ओके, दैट इज नोन एज द पैथोजन. मोस्ट पैरासाइट्स आर देयरफॉर पैथोजन सच एज दे कॉज द हार्म टू होस्ट बाय लिविंग इन ऑन देम. यानी बेटा मोस्टली पैरासाइट्स, पैरासाइट यानी बेटा हमारी बॉडी में अंदर जाके, जैसे बेटा हम बोलते हैं करमिया, वॉर्म्स, करमिया पड़ी गया उसको बॉडी में अंदर जाए बेटा, एंड बॉडी के अंदर जाके बेटा हमारे बॉडी में से वो क्या करते हैं न्यूट्रिशन ले लेते हैं. तो मोस्ट पैरासाइट्स सारे बेटा क्या है बेटा, वो भी पैथोजेंस हैं, वो बॉडी में जाके बेटा हमारी बॉडी को नुकसान करते हैं. पैथोजन कैन एंटर आवर बॉडी बाय वेरियस मीन, बहुत सारे तरीकों से बेटा वो हमारी बॉडी में चला जाता है, मल्टीप्लाई होता है बेटा बॉडी में जाके एंड इंटरफियर विथ नॉर्मल वाइटल एक्टिविटी. एक बार बेटा वो हमारी बॉडी में चला गया फिर वहां जाके मल्टीप्लाई होगा. लाइक ये कोरोना की बात करते हैं तो बॉडी में जाता है तो दो तीन दिन तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है बेटा, क्यों, तब तक बेटा वायरस मल्टीप्लाई होता है फिर नॉर्मल फंक्शनिंग को चेंज करता है. बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाएगा, बुखार आएगा, खांसी होगी, उधरस हो जाएगी, फिर ये सर्दी होगी, मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस आएंगे, बॉडी काम नहीं करेगी प्रॉपर, ठीक है, कई बार डायरिया हो जाता है. तो ये सारे धीरे धीरे चेंजेस होंगे बेटा. कब होंगे, जब वायरस बॉडी में बढ़ेगा, पैथोजेंस बढ़ेगा तब. पैथोजन हैव टू एडप्ट टू लाइफ विद इन द एनवायरमेंट ऑफ द होस्ट. यानी बेटा पैथोजेंस क्या करेंगे, हमारी बॉडी में रहने के लिए जो एनवायरमेंट होगा उसको एडप्ट कर लेगा. अगर हमने ड्रग नहीं लिया बेटा तो वो पैथोजेंस धीरे धीरे हमारी बॉडी को एडप्ट कर लेंगे और डिजीज प्रोग्रेस होता जाएगा. फॉर एग्जाम्पल द पैथोजन दैट एंटर इन टू द गट, यानी बेटा वो स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन में एंटर होंगे, मस्ट नोन अ वे ऑफ सर्वाइविंग इन द स्टमक एट द लो पीएच एंड रेजिस्टिंग द वेरियस डाइजेस्टिव इंजन. यानी बेटा देखो हमारी बॉडी में स्टमक में एसिडिक एनवायरमेंट होता है तो बैक्टीरिया एंटर होंगे ना तो वो एडप्ट हो जाएंगे और वो सर्वाइव करने लगेंगे लो पीएच में. वो अपनी बॉडी में ऐसे चेंज कर लेंगे कि लो पीएच में भी बेटा वो सर्वाइव करेंगे. बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम स्टमक में होते हैं उसके सामने भी बेटा रेजिस्ट करे, ऐसा उसका बॉडी स्ट्रक्चर बेटा वो चेंज कर लेता है. तो ये सारे एडप्टेशन कर लेते हैं. तो एडप्टेशन ना हो और हमारी बॉडी वायरस को या फिर बैक्टीरिया को भगा दे, ऐसा करना चाहिए बेटा. के तो अब बेटा हम वन बाय वन कॉमन डिजीज़ लेते हैं. यहां तक जो था बेटा वो सिर्फ कॉमन इंट्रोडक्शन था बेटा ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ का. अगर यहां तक बेटा पता चल गया है तो प्लीज एक बार फटाफट चैट बॉक्स में लिख दो बेटा डन, और कोई डाउट है तो बेटा लिखो. हेलो सर. यस बेटा बोल. सर एक इम्यूनिटी नो क्वेश्चन छे. बोलो सर. तमे 11th स्टैंडर्ड मा जे चैप्टर नंबर 22 हतो एमा एवू समझायतु के थायमस ग्लैंड जे छे ए इम्यूनिटी प्रोवाइड करे के जेम एनी साइज डिग्रेड थाय के जेम ए नानू थाय एम इम्यूनिटी डिक्रीज थाय. यस. तो सर जो आपणे इम्यूनिटी वधे. यस यस बोल. हेलो. हाँ सर. हाँ इम्यूनिटी वधे तो सर तो पछी थायमस ग्लैंड नी साइज मा कोई इफेक्ट आवे. एक्चुअली बेटा थायमस ग्लैंड छे ने, थायमस ग्लैंड नी एक प्रॉपर्टी छे, इट शोज दी एट्रोफी. एट्रोफी मीन्स बेटा दे डिक्रीज देयर साइज. उसका साइज डिक्रीज हो रहा है बेटा इसीलिए ओल्डर एज में इम्यूनिटी डिक्रीज हो रहा है. इम्यूनिटी डिक्रीज हो रहा है इसीलिए उसका साइज डिक्रीज हो रहा है, ऐसा नहीं है. द साइज ऑफ द थायमस ग्लैंड डिक्रीज, दैट्स व्हाई इम्यूनिटी इज डिक्रीज. तो ऐसा नहीं है कि बेटा अगर हम इम्यूनिटी बढ़ाए तो ग्लैंड का साइज बढ़ेगा. पता चला. ओके चलिए बेटा आज हमको तीन डिजीज करने हैं, टाइफॉइड, न्यूमोनिया एंड कॉमन कोल्ड. तो फर्स्ट है बेटा टाइफॉइड. टाइफॉइड का बेटा कॉजेटिव एजेंट कौन सा है. कॉजेटिव एजेंट देखो बेटा मैं वन बाय वन एक एक पॉइंट लूंगा. कॉजेटिव एजेंट मतलब किससे बेटा ये डिजीज होता है. तो टाइफॉइड इज कॉज्ड बाय दी साल्मोनेला टाइफी. और साल्मोनेला टाइफी क्या है बेटा, बैक्टीरिया है. साल्मोनेला टाइफी इज दी
बैक्टीरिया बेटा, और वो कैसे बैक्टीरिया बेटा, तो रॉड शेप्ड बैक्टीरिया है। कैसे है? रॉड शेप्ड बैक्टीरिया है बेटा। सो बेटा पॉजिटिव एजेंट क्या है उसका? साल्मोनेला टाइफी, इट्स अ पॉजिटिव एजेंट, पैथोजन बेटा बैक्टीरियम है। क्या करता है बेटा? इट कॉज द फीवर, उससे क्या आता है बेटा? फीवर, टाइफाइड आप सबने सुना होगा बेटा। तो बेटा वो स्प्रेड कैसे होता है, यानी एक पर्सन में से दूसरे पर्सन में कैसे जाता है? ये पैथोजन जो है बेटा, मतलब बैक्टीरिया जो है, जनरली एंटर इनटू स्मॉल इंटेस्टाइन थ्रू द फूड एंड द वाटर कॉन्टामिनेटेड। यानी बेटा सिंपली अगर आपने कोई कॉन्टामिनेटेड फूड खा लिया या फिर आपने कोई ऐसा पानी पी लिया, ओके गुंजन क्या खा रहे हो आप? क्या जी गुंजन क्या खा रहे हो बेटा आप? जलसा छोकरा घेर वैसी हुए ओके बेटा। सो कुछ आप ऐसी चीज खा रहे हो जिसमें टाइफोड के बैक्टीरिया है, आप ऐसा पानी पी रहे हो जिसमें टाइफोड के बैक्टीरिया है, और अगर बेटा वो आपके गट में चले गए यानी आपके स्टमक में चले गए बेटा, तो उससे बेटा क्या होगा? देन माइग्रेट टू द अदर ऑर्गन टू द ब्लड, फिर बेटा वो ब्लड में चला जाएगा और डिजीज स्प्रेड करेगा। अब बेटा अगर टाइफोड हुआ है तो सिम्टम्स क्या होंगे? सिम्टम्स होंगे बेटा हाई फीवर, यानी 39 to 40 degree फीवर होगा बेटा। 39 to 40 degree मतलब अराउंड 101, 102, 103 फीवर आएगा बेटा फारेनहाइट में देखे तो। वीकनेस हो जाएगा यानी बॉडी थक जाएगी बेटा, स्टमक पेन होगा, कॉन्स्टिपेशन होगा बेटा, स्टूल इजिली पास नहीं होगा, हेडेक होगा, सरदर्द होने लगेगा, लॉस ऑफ एपेटाइट मतलब बेटा भूख नहीं लगेगी, आर द सम ऑफ द कॉमन सिम्टम्स ऑफ दिस डिजीज। ये बेटा सिंपल कॉमन सिम्टम्स है। अगर बेटा डिजीज स्प्रेड हुआ और ज्यादा प्रोग्रेस हुआ, इंटेस्टिनल परफोरेशन यानी बेटा इंटेस्टाइन में होल हो जाएंगे, इंटेस्टाइन में होल हो जाएंगे सीवियर केसेस में, और पर्सन की डेथ भी हो सकती है बेटा। मतलब टाइफोइड में क्या याद रखना है बेटा, पॉजिटिव एजेंट कौन सा है? साल्मोनेला टाइफी। किससे होता है बेटा? बैक्टीरिया से होता है। स्प्रेड कैसे होता है? अगर आपने कंटामिनेटेड फूड और वाटर ले लिया बेटा, वो गया स्मॉल इंटेस्टाइन में, वहां से ब्लड में जाएगा। सिम्टम्स क्या है बेटा? हाई फीवर, वीकनेस, स्टमक पेन, कॉन्स्टिपेशन, हेडेक, लॉस ऑफ एपेटाइट। अगर बेटा डिग्री डिजीज बढ़ा तो क्या होगा बेटा? परफोरेशन इंटेस्टाइन में बेटा कोर्स हो जाएंगे और डेथ भी हो सकता है। टाइफोइड को बेटा डायग्नोस कैसे करें? टाइफोइड कुड बी कंफर्म बाय विडाल टेस्ट, ये बेटा उसका टेस्ट है। और बेटा अगर आप ब्लड रिपोर्ट करवा रहे हो ना, एक चीज याद रखना बेटा, अगर आप ब्लड रिपोर्ट करवा रहे हो और आपके WBC काउंट लो हो जाए यानी बिलो लेस देन 4000 हो जाए बेटा, ओके तो समझ लो यू हैव अ टाइफोइड। यानी बेटा एक ही इंफेक्शियस डिजीज ऐसा है जिसमें WBC काउंट कम होते हैं और वो है बेटा टाइफोइड। अब मलेरिया में देखो WBC काउंट बढ़ते हैं, अब दूसरा कोई भी इंफेक्शन ले लो बेटा WBC काउंट बढ़ते हैं, पर टाइफोइड एक ऐसा डिजीज है इसमें याद रखना बेटा कि जिसमें आपके WBC काउंट कम होते हैं बेटा, ओके। एग्जांपल क्लासिकल केस इन द मेडिसिन दैट मैरी मेलन निकनेम इज टाइफोइड मैरी, ओके इज अ वर्थ मेंशनिंग हियर। एक्चुअली बेटा सी वॉज द कुक बाय प्रोफेशन, ये जो मैरी मेलन थी बेटा सी वॉज द कुक बाय प्रोफेशन एंड वॉज अ टाइफोइड कैरियर, वो कंटिन्यू टू स्प्रेड अ टाइफोइड फॉर अ सेवरल इयर्स थ्रू द फूड सी प्रिपेयर्ड। यानी बेटा मैरी मेलन का एक एग्जाम्पल है, मैरी मेलन को टाइफोइड हुआ था और उसको खुद को नहीं पता था कि उसको टाइफोइड है, और बाय प्रोफेशनल वो क्या थी? सी इज अ कुक, तो उसने जितना भी फूड बनाया सब फूड में बेटा क्या था? कंटामिनेटेड फूड, और जिन लोगों ने वो फूड खाया सबको टाइफोइड हुआ, इसीलिए बेटा उसका नाम रख दिया टाइफोइड मैरी। उसका नाम क्या रख दिया? टाइफोइड मैरी, ओके बेटा क्लियर। सो दिस इज ऑल अबाउट द टाइफोइड बेटा, डन सर? यस बेटा बोलो।
viral test માં શું હોય viral test બેટા viral test actually it is the test which detect the antigen antibody test ओके उसको क्या करते हैं बेटा आप सिंपल आप टाइफाइड के टेस्ट के लिए जाओ ना तो ब्लड रिपोर्ट करते हैं फिर सैंपल लेते हैं ब्लड का सैंपल लेके स्लाइड पे लेते हैं बेटा यानी जो क्लास प्लस स्लाइड आता है ना उसके ऊपर ब्लड का सैंपल रखते हैं फिर बेटा उसमें एंटीजन डालना है अगर आप डालोगे विडाल रिएजेंट बोलते हैं बेटा उसको क्या बोलते हैं विडाल रिएजेंट वो डालोगे तो क्लंपिंग होगा और एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन होगा अगर वो हुआ then we can say that the person suffering from the typhoid beta clear aur beta typhoid mein kaun se antibody ka test karte hai pata hai igm antibody ka test hota hai beta typhoid mein yes beta bolo and sir ke mama wbc increase thai jaye wbc increase kem thai jaye decrease kem thai jaye ओके एक्चुअली वन ऑफ द रीजन फॉर डिक्रीजिंग द डब्ल्यूबीसी इज के आपने जने एने डायग्नोस करिए जे એટલે આપણે ખબર પડે છે જો મોસ્ટ ઓફ ધ કેસીસ માં તમે જો ઇન્ફેક્શન્સ ની અંદર ડબ્લ્યુબીસી કાઉન્ટ ઇઝ ઇન્ક્રીઝ ઓકે કેમ બીકોઝ ડબ્લ્યુબીસી ઇઝ આર ફાઈટર મેન એવું કહેવાય કે જ્યારે તમારી બોડી માં કોઈ ભી ઇન્ફેક્શન થાય વેન યુ આર સફરિંગ ફ્રોમ ધ ઇન્ફેક્શન બોડી વિલ ફાઈટ અગેન્સ્ટ ધેટ ઇન્ફેક્શન and your WBC count will be increased. But only typhoid is the disease in which your WBC count is decreased, but simultaneously your RBC count is increased. यानी body में बेटा जो total blood cells होने चाहिए ना, total blood cell maintain रहेंगे. Okay? Total blood cell is maintained, but your WBC count is decreased. और क्यों decrease होता है बेटा? क्योंकि it is directly affect the intense time. और इंटेंस टाइम में बेटा एक आपको अगर पता हो तो पेयर पैचेस होता है पता है हमने पढ़ा था बेटा पेयर पैचेस क्या है बेटा तो वो लिम्फोइड ऑर्गन है बेटा इंटेंस टाइम में स्मॉल इंटेंस टाइम में होता है जिसमें से बेटा लिम्फोसाइट बनते हैं तो वहां बेटा वो डायरेक्टली एक्ट करता है इसीलिए डब्ल्यूबीसी काउंट वो कम कर देता है चलिए और बेटा कोई डाउट है टाइफाइड में किसी को किसने क्वेश्चन किसने किया था धर्मी गुड ना सर मैं फ्रेनी फ्रेनी ओके गुड बेटा एक्चुअली તમે લોકો દરેક ટોપિક માં આવી જે ક્વેશ્ચન કરો તો મને ભી મજા આવે કે ના કઈક વધારે બોલું અને મને એ ઇન્ટરેક્ટિવ લાગે કશું જ ના હોય તો કઈ ભી પૂછી લેવાનું ક્વેશ્ચન્સ આર નેવર સ્ટુપિડ નતાંશ વૈષ્ણવી મહર્ષિ એબ્સેન્ટ કરી દો જો વિડિયો ચાલુ ના હોય વિડિયો ઓન કરો નતાંશ ઊંઘે ઊંઘે જોવે તો ભી વિડિયો તાર ઓફ રાખે તો હવે ઉભો થયો કીધું એટલે મહર્ષિ હું તો અંદર ખાડો કરીને બેઈ ગયો ને એવું લાગે હે ખાલી કપાળ દેખાય છે બીજું બધું શરીર અંદર ક્યાં ઘૂસી ગયા ત્યાં મહર્ષિ ચાલુ કરીને જતો રહ્યો છું જાય આ કોણ છે નિશર પટેલ બે આંખો જ દેખાય છે એની હમ આ ઊંચો બેસ કા તો કેમેરા ઊંચો કરના सर टाइफाइड छे ए स्मॉल ने लार्ज इंटेस्टाइन बनने में इफेक्ट करे इंटेस्टाइन यस बोथ द इंटेस्टाइन અને બેટા આ એક ચેપ્ટર એવું છે ને તમે જેટલો ઇન્ટરેસ્ટ લેશો ને કેમ એટલું તમને વધારે મજા આવશે બધા ડિઝીઝ તમને એક્ચ્યુઅલી ડિઝીઝ ની બહાર નું પણ કઈ ભી શીખવું હોય તો ભી તમે ક્વેશ્ચન્સ લાવો ક્વેશ્ચન્સ અરાઇઝ કરો गूगल पर सोधी सोधी भी बबे तंत्र क्वेश्चन लाओ पर कहवा ने कि हेल्थ रिलेटेड जितना भी क्वेश्चन तुम्हारा दिमाग में होए बद्दा पूछो वंस महर्षि द वन अलेडा वीडियो महर्षि तो चैनल है फोन करो ने गेट दुष्यंत निधि बेटा वीडियो चालू ज રાખવાનો છે વિડિયો બંધ કરશો તો એબ્સેન્ટ માર્ક કર દઈશ चलो बेटा सो नाउ आवर नेक्स्ट डिजीज इज न्यूमोनिया सो व्हाट इज न्यूमोनिया बेटा न्यूमोनिया इज द कॉजेटिव एजेंट न्यूमोनिया का बेटा कॉजेटिव एजेंट क्या है इट इज आल्सो कॉज्ड बाय बैक्टीरिया व्हिच बैक्टीरिया स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनियाई
एंड हिमोफिलस इन्फ्लुएंजी दो है बेटा, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया एंड एच इन्फ्लुएंजी, इन दोनों से बेटा न्यूमोनिया होता है। अफेक्टेड बॉडी पार्ट कौन सा है बेटा उसका, सो द अफेक्टेड बॉडी पार्ट इज एल्वियोलाय, यानी बेटा लंग्स में जो एल्वियोलाय होता है ना वहां पर बेटा वो एक्ट करता है। okay? जैसे टाइफॉइड में बेटा पॉजिटिव एजेंट क्या था, साल्मोनेला टाइफी, अफेक्टेड बॉडी पार्ट बेटा टाइफॉइड में क्या था, इंटेस्टाइन, यहाँ क्या है बेटा एल्वियोलाय। एज अ रिजल्ट ऑफ इन्फेक्शन द एल्वियोलाय गेट फिल्ड विद द फ्लूइड लीडिंग टू द सीवियर प्रॉब्लम इन रेस्पिरेशन, यानी बेटा ये डिजीज में क्या होता है पता है, एल्वियोलाय ना पानी से भर जाता है, डेड डब्ल्यूबीसी एल्वियोलाय के अंदर बेटा जमा हो जाते हैं और उसकी वजह से बेटा ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होता है, रेस्पिरेशन में प्रॉब्लम होता है। अब जैसे बेटा हमने टाइफॉइड देखा कैसे स्प्रेड होता था विद द हेल्प ऑफ कॉन्टामिनेटेड फूड एंड वाटर, तो ये न्यूमोनिया कैसे स्प्रेड होता है, न्यूमोनिया इज स्प्रेड बाय इनहेलिंग अ ड्रॉपलेट एरोसोल्स रिलीज बाय द इन्फेक्टेड पर्सन और इवन बाय शेयरिंग द ग्लास एंड यूटेंसिल विद एन इन्फेक्टेड पर्सन। यानी बेटा अभी जो कोरोना जो बेटा स्प्रेड हो रहा है ना, जो कोरोना बेटा स्प्रेड हो रहा है वैसे ही न्यूमोनिया, न्यूमोनिया क्या है बेटा, तो कोरोना भी एक काइंड का बेटा न्यूमोनिया ही है, फ्लू ही है। तो बेटा अगर इन्फेक्टेड पर्सन के ड्रॉपलेट्स है, ड्रॉपलेट्स मतलब उसने अगर स्नेजिंग किया है, कफिंग किया है, तो उसके जो ड्रॉपलेट होंगे इनहेल ड्रॉपलेट बेटा, वो कोई हेल्थी पर्सन के बॉडी में जाएंगे तो हो सकता है। अब यूटेंसिल, यूटेंसिल मतलब जहां पर बेटा इन्फेक्टेड पर्सन यूरिन किया हुआ है, यानी उसका बाथरूम आप यूज कर रहे हो, टॉयलेट आप यूज कर रहे हो, तो भी बेटा ये स्प्रेड हो सकता है। उसकी जो चीजें है यानी उसमें उसके जिसमें ग्लास में पानी पिया है ओके, वो भी बेटा अगर आप स्प्रेड करो, अगर वो भी आप यूज करो तो भी बेटा वो स्प्रेड हो सकता है। ओके, तो न्यूमोनिया के सिम्टम्स क्या है बेटा, न्यूमोनिया के सिम्टम्स है बेटा फीवर, अभी जो कोरोना के वो चिल, ठंड लगनी बेटा, कफ होना एंड हेडेक, सीवियर अगर डिजीज बढ़ जाए बेटा, लिप्स एंड फिंगर नेल टर्न्स टू ग्रे टू ब्लू, यानी बेटा अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम पे इफेक्ट होगा तो ऑक्सीजन लेवल कम हो जाएगा, अभी वही हो रहा है ना, ऑक्सीजन लेवल कम होगा तो आपके लिप्स जो होंगे बेटा वो ब्लू हो जाएंगे, नेल जो होंगे बेटा वो ब्लू हो जाएंगे। ओके, तो समझ लो कि आपकी बॉडी में ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है, क्लियर। ऐसे बेटा बहुत सारे डिजीज हैं जो बैक्टीरिया से होते हैं, डिसेंट्री, प्लेग, डिप्थीरिया, ये सारे बेटा बैक्टीरियल डिजीज है, पर हमें यहाँ पर सिर्फ दो बैक्टीरियल डिजीज एज पर आर सिलेबस बेटा पढ़ना है, डिसेंट्री, अमोइनिक डिसेंट्री यानी बैक्टीरिया से भी होता है बेटा, प्लेग होता है बेटा बैक्टीरिया से, डिप्थीरिया भी बेटा बैक्टीरिया से होता है। ओके, डिसेंट्री में भी बेटा क्या होता है, तो डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम होता है। ओके, प्लेग रेस्पिरेटरी डिजीज है बेटा, डिप्थीरिया भी रेस्पिरेटरी डिजीज है बेटा। अब एक है बेटा कॉमन कोल्ड, तो कॉमन कोल्ड क्या है, कॉमन कोल्ड किससे होता है बेटा, तो बेटा कॉजेटिव एजेंट जो है बेटा कॉमन कोल्ड का कॉजेटिव एजेंट है बेटा राइनो वायरस, क्या है बेटा राइनो वायरस इज द कॉमन कॉजेटिव एजेंट ऑफ द कॉमन कोल्ड बेटा, रिप्रेजेंट वन सच ग्रुप ऑफ वायरस विच कॉज वन ऑफ द मोस्ट इन्फेक्शियस ह्यूमन एलिमेंट्री ऑफ द कॉमन कोल्ड। अब बेटा मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करूं, तो कोरोना वायरस जो है ना बेटा जिससे अभी कोविड 19 हो रहा है, कोविड 19 डिजीज, वो भी क्या है बेटा, इट इज अ कॉमन कोल्ड, वो भी एक राइनो वायरस है बेटा, यानी कोरोना इट्स आल्सो अ ग्रुप अ वायरस ऑफ द राइनो ग्रुप, राइनो ग्रुप का बेटा वो वायरस है। ओके, पर इसका जेनेटिक स्ट्रक्चर थोड़ा म्यूटेंट हो चुका है इसलिए वो मोस्ट डेंजरस है, तो बेटा वो कॉमन कोल्ड का ही वायरस, पर वो म्यूटेटेड है यानी उसका जेनेटिक स्ट्रक्चर चेंज हो चुका है इसीलिए बेटा वो ज्यादा अभी प्रॉब्लम कर रहा है। अफेक्टेड बॉडी पार्ट जैसे टाइफॉइड में क्या था इंटेस्टाइन, न्यूमोनिया में क्या था बेटा एल्वियोलाय, इसमें क्या होगा नोज एंड रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट बट नॉट द लंग्स। न्यूमोनिया में बेटा लंग्स इन्वॉल्व होते हैं, कॉमन कोल्ड में लंग्स इन्वॉल्व नहीं। सिम्टम्स देखो बेटा कॉमन कोल्ड में क्या होता है, नाजल कंजेशन, नाक बंद हो जाना, नाक बंद हो गया बेटा, श्वास लेने में तकलीफ पड़े, डिस्चार्ज यानी म्यूकस सिक्रेट होता है बेटा नोज में से, रनी नोज बोलते हैं उसको,
सॉर थ्रोट गले में खराश हो जाना, हार्शनेस आवाज आप देखो बेटा जाटी हो जानी, कफ आना, हेडेक एंड टायर्डनेस आपको थकान महसूस होती है। ऐसा कितने दिन तक होता है? 3 to 7 days। कोरोना में भी देखो बेटा अगर 7-8 दिन हो गए फिर प्रॉब्लम नहीं, जो भी प्रॉब्लम है पहले 3-4 दिन में होते हैं। अभी रिसेंटली ऐसा है कि 9 दिन तक आपको थोड़ा ध्यान रखना है। और अभी जो ये स्ट्रेन बेटा जो चल रहा है ना वो तो 12 दिन में नेगेटिव आ जाते हैं। जिनके घर में कोरोना हुआ है उन लोगों ने अगर 12 दिन के बाद अगर HR ये RT-PCR करवाया तो आप लोगों को पता होगा कि वो नेगेटिव आ रहे हैं। यानी बेटा वो बहुत ही जल्दी बॉडी से जा रहा है पर वो थोड़ा डेंजरियस है, अगर आपने 9 दिन ध्यान नहीं रखा तो वो प्रॉब्लम कर सकता है। पहले जो स्ट्रेन था ना बेटा वो 15-20 दिन तक अगर आप RT-PCR करवाओ तो पॉजिटिव आता था, पर अभी ये स्ट्रेन में 12-12 दिन में बहुत सारे लोगों को बेटा नेगेटिव आ रहे हैं। स्प्रेडिंग एजेंट, तो ये भी बेटा स्प्रेड कैसे होगा? ड्रॉपलेट से होगा, कफ एंड स्नीजिंग। अगर आप स्नीज कर रहे हो, कफिंग कर रहे हो कहीं पर भी बेटा तो उसके ड्रॉपलेट जाएंगे इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन में, तो बेटा इन्फेक्शन हो सकता है। अगर आप इन्फेक्टेड कंटामिनेटेड पर्सन का बेटा पेन यूज कर रहे हो, बुक यूज कर रहे हो, कप यूज कर रहे हो, डोर नोब, कंप्यूटर कीबोर्ड, माउस, यानी जहां जहां इन्फेक्टेड पर्सन ने टच किया है वहां आपने टच कर दिया। पहले तो हम ऐसा ध्यान नहीं रखते थे, अभी तो हम सैनिटाइजर लेके घूमते हैं ना। अगर लिफ्ट में गए तो अभी लिफ्ट का डोर अगर ओपन किया तो तुरंत सैनिटाइज कर देते, पहले कहा हम ये सब कुछ करते थे। तो पहले जो कॉमन कोल्ड बेटा स्प्रेड होता था वो ऐसे होता था। तो अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये कोरोना चला गया फिर बाद में बेटा बहुत सारे ऐसे डिजीज होंगे जो कभी नहीं होंगे, क्योंकि हम लोग इतना ध्यान रख रहे हैं। हम मास्क पहनेंगे, हम सैनिटाइज करेंगे, हम अपना खुद का ध्यान रखेंगे, फैमिली का ध्यान रखेंगे, इम्यूनिटी बढ़ाएंगे, जैसे बहुत सारे डिजीज है जो होंगे ही नहीं बेटा। तो ये तक यहां तक था बेटा कॉमन कोल्ड, क्लियर बेटा? चलिए यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो बताओ या फिर बेटा चैट बॉक्स में डन लिख दो। यस, निमोनिया कई रीते डिटेक्ट कर सके? निमोनिया ने डिटेक्ट करवा माटे बेटा जो एक्चुअली देयर आर टू टेस्ट, वन इज ब्लड पैरामीटर, यानी आप ब्लड में CBC कंप्लीट ब्लड काउंट करवाओ तो WBC काउंट बेटा उसमें बढ़ जाते हैं। दूसरा आपको चेस्ट एक्सरे करना पड़ता है बेटा, यानी लंग्स का एक्सरे करना पड़ता है। तो लंग्स के एक्सरे में बेटा क्या आता है? व्हाइट पैचेस आते हैं। अभी आप देखो हम जो सीटी स्कैन कर रहे हैं, सीटी स्कैन में हम क्या देख रहे हैं? पैचेस, व्हाइट पैचेस, बायलेटरल पैचेस न्यूमोनिया में। तो बेटा जितने भी पार्ट में व्हाइट व्हाइट पैचेस हो गए उसका मतलब वहां फ्लूइड फिल्ड हो गया है, वहां फ्लूइड फिल्ड हो गया है। तो जहां जहां बेटा फ्लूइड फिल्ड हुआ है वो पार्ट आपको कैलकुलेट करना है। अगर ऐसा हुआ है तो पर्सन को न्यूमोनिया है। यानी बेटा कोरोना में भी अभी हम जो HRCT करते हैं, यानी जो CT स्कैन करवाते हैं बेटा लंग्स का, वो क्यों करवाते हैं? कि भाई कोरोना की वजह से न्यूमोनिया हुआ है कि नहीं। कोरोना है बेटा एक कॉमन कोल्ड ही, कोरोना कॉमन कोल्ड ही है, वो लंग्स पे इफेक्ट नहीं करता, पर ये म्यूटेटेड वायरस है इसलिए वो लंग्स में जाता है। तो हम उससे वही देखते हैं कि बेटा वो बॉडी के अंदर लंग्स तक चला गया है, अगर चला गया है तो उसका भी ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। वो कॉमन कोल्ड से क्योर नहीं होगा, कॉमन कोल्ड की ट्रीटमेंट से क्योर नहीं होगा, तो आपको ट्रीटमेंट है वो एग्रेसिव करनी पड़ेगी। इसीलिए बेटा हम सिटी स्कैन करवाते हैं। तो सिटी स्कैन में अगर व्हाइट पैचेस आ रहे हैं देन वी कैन से दैट द पर्सन इज न्यूमोनिया। चलिए बेटा और कोई क्वेश्चन? और कोई क्वेश्चन है बेटा? नो सर। ओके, तो आज का पेपर सब लोगों ने दिया, किसने नहीं दिया एग्जाम? चलिए बेटा तो आज का जो पेपर है दिख रहा है सबको? सॉल्व कर ले बेटा पेपर। चलिए बेटा आज का पेपर था उसमें फर्स्ट फुल फॉर्म ऑफ MTP कशिश मेहता, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। यस बेटा महक, व्हाट इज द अनदर नेम ऑफ द MTP?
Mahek, unmute yourself. Yes, sir. What is the another name of MTP? Sir, वो नहीं पता. वो नहीं पता. Induced abortion, बेटा. It is known as induced abortion. Give the example of hormonal IUD, बेटा. Rudra. LNG 20. And sir, I have written one only. One only. Progesterone. Yes. Okay. Second name is progesterone, beta. Okay. Then, which drug was developed by CDRI, Vaishnavi? Saheli. Saheli. Saheli, beta. It is the one of the oral contraceptive pills, non-steroidal oral contraceptive pills, which was developed by CDRI. And where the CDRI is located? In Lucknow. This is also known as the amniotic fluid test, beta. Nidhi? Amniocentesis. And this test is used for which purpose, IOC? Sir, nahi khabar. Nahi khabar. Amniocentesis is used for, beta. It is used to detect the chromosomal disorder. Yani beta, agar koi chromosome mein disorder hai, to amniocentesis use karte hain. But in India and many other countries, amniocentesis ka beta ek galat use bhi ho raha hai, aur wo hai determination of sex. Okay? Then beta, which bacteria caused the syphilis? Dev Pancholi. Sir, Treponema pallidum. Yes, अरे तुम्हें आ लोगों माइक चे ये माइक हम ओपन करें तरत क्यों बंद कर दो अंदर लेके क्या आवाज़ है हाँ माइक एटलीस्ट हम ऑन करो शांति जी बोलो पची माइक बंद करो आ तो कह दो यार माइक बंद हो गया Treponema शांति थी मतलब संभाले वो बोलो चलो नेक्स्ट Treponema pallidum caused the syphilis बेटा नाउ टू मार्कर बेटा एक्सप्लेन द स्ट्रेटजीज ऑफ द रिप्रोडक्टिव हेल्थ यानी बेटा जो पहला टॉपिक था ना टेक्स्ट बुक का और मॉड्यूल में भी दिया हुआ है स्ट्रेटजीज फॉर द रिप्रोडक्टिव हेल्थ इंडिया वॉज द फर्स्ट कंट्री टू स्टार्ट द रिप्रोडक्टिव रिलेटेड प्रोग्राम दैट इज फैमिली प्लानिंग देन सेकंड RCH रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ केयर प्रोग्राम बेटा फिर अवेयरनेस कैसे क्रिएट करते हैं किसको अवेयरनेस देना चाहिए मैरिजेबल ग्रुप को बेटा जो मैरिज करने वाले हैं देन स्कूल में बेटा सेक्सुअल रिगार्डिंग जो नॉलेज देना चाहिए वो सारा जो फर्स्ट टॉपिक था बेटा वो यहाँ लिखना है ब्रीफ में दो मार्क्स में फिर वैसेक्टोमी एंड ट्यूबेक्टोमी सा इमानी व्हाट इज वैसेक्टोमी बेटा सर इन वैसेक्टोमी द वास डिफरेंस आर रिमूव्ड और टाई अप टू द स्क्रोटम By yes. a small incision. Okay, Natans, what is tubectomy? Sir, fallopian tube is tied or small part is removed. So that. Okay. Now, give some preventive measures for prevention of the STD. Jai, how we can prevent the STD, beta? Avoid sex with the unknown partners. Always use condoms during the time of coitus. And for any doubt, go with the doctor. Yes. Okay. So to prevent the sexually transmitted disease, to avoid the multiple sexual partner. Second, use the condom or another barrier material for sexual intercourse. Third, if you have any doubt, immediately diagnose the disease and treat the disease properly. And one more thing, beta, to avoid the use of needle syringes of the contaminated person. Beta. Okay. Now next, explain the population explosion and the birth control. Usme kya likhna hai, beta? So simply, you have to write the in worldwide population, dekho, beta, 6 billion ho chuka hai, 2 billion se. India mein bhi, beta, population aap dekho, 1 billion tak pahunch gaya. So every 6 person is the Indian world में वो लिखना है
फिर एक पॉइंट लिखना है बेटा आपको, मोर्टालिटी रेट और इन्फेंट मोर्टालिटी रेट और जो मैटरनल मोर्टालिटी रेट है वो बेटा कम हो गया है, उसकी वजह से बेटा बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहे हैं कि पॉपुलेशन बढ़ रहा है तो स्कैर्सिटी ऑफ फूड लैंड हैबिटेट वो सबका बेटा स्कैर्सिटी होगा। आपको क्या कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे बर्थ कंट्रोल डिवाइसेस हैं जिसकी मदद से आप कम कर सकते हो बेटा रिप्रोडक्टिव रेट यानी जो पॉपुलेशन रेट है वो कम कर सकते हो। सेंसस 2001 ने एक डेटा भी दिया हुआ है कि भाई पॉपुलेशन है वो 1.7% के ग्रोथ से बेटा बढ़ रहा है, अगर उसी तरह से बढ़ा तो नेक्स्ट 30 ईयर्स में पॉपुलेशन गेट डबल बेटा, ओके वो लिखना है। एम टी पी धर्मी, यस सर, व्हाट इज एम टी पी और उसमें क्या लिखना है बेटा? सर मतलब इंटेंशनल अबॉर्शन होय मतलब सेक्स डिमिनिशन आप अच्छी है ना एमटीपी क्या है एमा आप लगे सके कि इट इज यूजफुल फॉर द वुमेन हु आर प्रेग्नेंट एंड मतलब एमने जो हैंडीकैप छोकरा होय कि एमनी प्रेगनेंसी सारी ना होय एमनी मटे करी सके पछे 40 to 50% लोको करोड आवे छे पर ईयर। ओके एंड सर मने एक डाउट छे कि જે ક્વેશ્ચન નંબર 8 છે હાઉ ટુ પ્રિવેન્ટ એસટીડી તો સર એમાં બધી જે મેથડ હોય ના સેવન નો બેટા ધ મેથડ્સ ઇઝ ટુ સર્જિકલ કોન્ટ્રાસેપ્શન મેથડ્સ ઇઝ યુઝ ટુ કોન્ટ્રાસેપ્શન નોટ ટુ પ્રિવેન્ટ ધ એસટીડી પણ સર પછી એનાથી પ્રિવેન્ટ તો થાય જ ને પણ બેટા મેથડ્સ લાઈક ઓન્લી સિંગલ મેથડ ધેટ ઇઝ ધ બેરિયર મેથડ ઓકે વેન ધ કપલ યુઝ ધ કન્ડોમ ડ્યુરિંગ ધ sexual intercourse it is the only method to prevent the sexually transmitted disease with the help of IUD intrauterine device is not used to control the STD right beta ha sir now next is the jo MTP mein kya likhna hai beta aapko to MTP mein first point kya aayega ki it is the intentionally removal of the child from the mother okay यानी इट इज द इंड्यूस्ड अबॉर्शन। सेकंड पॉइंट बेटा 40 to 50 million लोग एमटीपी कर रहे हैं वर्ल्ड वाइड ईयर में। थर्ड पॉइंट बेटा एमटीपी से बर्थ कंट्रोल हो रहा है पॉपुलेशन ग्रोथ कम हो रहा है बट इट इज नॉट मीन्ड फॉर दैट एमटीपी उसके लिए नहीं है बेटा। फोर्थ एमटीपी क्यों करना जरूरी है कौन कौन से केसेस में कर सकते हैं अनवॉन्टेड प्रेगनेंसी इफ द कपल डजंट वॉन्ट द प्रेगनेंसी और अनप्रोटेक्टेड सेक्स है या फिर कोई कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड यूज कर रहे हो और वो फेल हो गया रेप केस है बेटा और अगर कंटिन्यूएशन ऑफ प्रेगनेंसी माइट बी एंडेंजर्स द मदर और द फीटस अगर बेटा बच्चा है मदर की वॉम में वो हैंडीकैप है तो ये सारे केसेस में बेटा हम एमटीपी कर सकते हैं। एमटीपी कब करना सेफ है फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ओके और सेकेंड ट्राइमेस्टर में इट इज मच रिस्कियर ये सारी चीजें लिखनी है। एसटीडी Explain the STD sexually transmitted disease. Gunjan, क्या लिखोगे बेटा इसमें? They are the diseases that are caused by coitus. Example AIDS, gonorrhea, etc. And sir, उसके precautions suppose के वो prevents लेने कि दूसरे मतलब अलग अलग partners के साथ नहीं होना चाहिए Yes. और वो सर्जिकल नीडल्स और वो सब यूज करने के कारण भी होता है। ओके बेटा देखो एसटीडी में आपको कहां से स्टार्ट करना है तो फर्स्ट पॉइंट आएगा इट इज ट्रांसमिटेड बाय सेक्स इसको वेनेरियल डिजीज भी बोलते हैं इसको रिप्रोडक्टिव ट्रैक इन्फेक्शन भी बोलते हैं ये फर्स्ट पॉइंट है। सेकेंड पॉइंट आएगा बेटा कौन कौन से डिजीज है गोनोरिया सिफिलिस जेनिटल हर्पेस जेनिटल वार्ट ट्राइकोमोनियासिस क्लेमाइडियासिस एचआईवी एंड हेपेटाइटिस बी ये सारे डिजीज है वो पॉइंट आएगा। थर्ड पॉइंट आएगा बेटा हेपेटाइटिस बी और एड्स दो ऐसे हैं जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड तो हो ही रहे पर साथ साथ में बेटा इंजेक्शन नीडल और अगर ट्रांसफ्यूजन कर रहे हो ब्लड इन्फेक्टेड पेशेंट से तो भी होगा बेटा। फोर्थ पॉइंट आपको लिखना है बेटा एच आई वी है हेपेटाइटिस बी है और ये हर्पीज है इन तीन के अलावा बेटा अगर कोई भी एसटीडी हो रहा है तो उसको अगर आप अर्ली डिटेक्ट कर रहे हो तो आप इजिली उसको क्योर कर सकते हो वो पॉइंट लिखना है बेटा। ओके फिर उसके बाद बेटा पॉइंट क्या आएगा कि एसटीडी में कौन कौन से सिम्टम्स है बेटा तो अर्ली एसटीडी है बेटा तो सिंपली इचिंग होगा फ्लूइड डिस्चार्ज होगा पेन होगा और स्वेलिंग होगा।
अगर आपने ध्यान नहीं रखा और एसटीडी बढ़ गया, डिजीज प्रोग्रेस हो गया, तो पेल्विक इंफ्लेमेटरी डिजीज होगा बेटा, स्टिल बर्थ होगा, अबॉर्शन होगा, इक्टोपिक प्रेगनेंसी होगा, इनफर्टिलिटी होगा, और कई बार बेटा रिप्रोडक्टिव ट्रैक का कैंसर भी हो सकता है। वो सारे पॉइंट लिखने, फिर आपको लिखना है बेटा एसटीडी में कि उसको कैसे डायग्नोस करते हैं और उसको कैसे प्रिवेंट करते हैं। क्लियर? नाउ मेथड्स बेटा, बैरियर मेथड, उसमें आपको लिखना है बेटा कॉन्डम, फीमेल कॉन्डम एंड मेल कॉन्डम। फिर फीमेल में बेटा आप और लिख सकते हो बेटा ये डायाफ्राम यूज करते हैं, सर्वाइकल कैप यूज करते हैं, ओके, और वॉल्ट यूज करते हैं बेटा। और बैरियर मेथड का काम क्या है, टू अवॉइड द कॉन्टेक्ट बिटवीन द स्पर्म एंड द एग का कॉन्टेक्ट नहीं होने देना बेटा। नेचुरल मेथड में बेटा आपको तीन मेथड लिखना है। फर्स्ट है क्वाइटस इंटरप्शन मेथड, जिसमें बेटा मेल पार्टनर रिमूव हिज पेनिस बिफोर इजेक्यूलेशन। सेकंड है बेटा पीरियोडिकल एब्सेंटीज, तो दोज कपल हु डजंट वांट द प्रेगनेंसी दे अवॉइड द सेक्स ड्यूरिंग द 10 टू 17 डेज ऑफ द मेंस्ट्रुएशन साइकिल बेटा। एंड थर्ड था बेटा लैक्टेशनल एमेनोरिया, कि अगर फीमेल जब तक लैक्टेशनल करवाएगी तब तक ओव्यूलेशन नहीं होगा, पर इट इज अप टू मैक्सिमम 6 मंथ तक बेटा। वो सारी चीजें लिखनी है। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स बेटा, प्रोजेस्टेरोन होता है, एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन दोनों होते हैं बेटा, उसमें वो 21 डेज वाला पॉइंट लिखना है कि 21 डेज तक आपको पिल्स लेनी है। दूसरा बेटा सहेली करके पिल्स है, वो नॉन स्टेरॉयडल है, ज्यादा एफिकेसी है, लेस साइड इफेक्ट है, ओके, वो लिखना है। और आईयूडी बेटा इंट्रा यूटराइन डिवाइस, उसमें आपको क्या लिखना है, तो उसमें बेटा तीन टाइप के है, नॉन मेडिकेटेड कॉपर आईयूडी एंड मेडिकेटेड। नॉन मेडिकेटेड में बेटा लिप्स लूप है, कॉपर में कॉपर डी कॉपर 7 एंड दी मल्टीलोड 375 है। हॉर्मोनल में बेटा क्या था, प्रोजेस्टेरोन और एलएनजी 20 था बेटा, वो लिखना है। फिर वो कैसे प्रिवेंट करते हैं, तो बेटा वो फैगोसाइट्स कर देते हैं स्पर्म सेल को, अगर कॉपर कंटेनिंग है तो स्पर्म की मोटिलिटी डिक्रीज कर देंगे बेटा, सर्विक्स को होस्टाइल बना देंगे जिससे स्पर्म एंटर नहीं होंगे, ओके, इम्प्लांटेशन नहीं होने देंगे, वो सारी चीजें बेटा आईयूडी में आएगा। मोस्ट प्रिफरेबल मेथड है बेटा इंडिया में, वो पॉइंट आप लिख सकते हो। एंड लास्ट बेटा इनफर्टिलिटी, तो इनफर्टिलिटी बेटा कपल डजंट हैविंग द चाइल्ड, तो उसके लिए असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी है, उसमें हम इन वीवो एंड इन विट्रो फर्टिलाइजेशन लिखो। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन बेटा टेस्ट ट्यूब बेबी, ओके, जायगोट इंट्रा फेलोपियन ट्रांसफर लिखना है, गैमेट इंट्रा फेलोपियन ट्रांसफर लिखना है, यूटेराइन ट्रांसफर लिखना है बेटा, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन लिखना है, फिर इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन लिखना है बेटा, ओके, तो ये सारे पॉइंट्स आप क्या लिखने बेटा इनफर्टिलिटी। चलो बेटा पेपर में अभी भी कोई डाउट है तो बोलो, पेपर में कोई डाउट है बेटा? नो सर। एनीवन, किसी को डाउट नहीं है ना बेटा? ओके, तो आज बेटा आपका डीपीपी नहीं है, एक्चुअली डीपीपी में आपका जब सारे डिजीज हो जाएंगे तब साथ में डीपीपी करेंगे, ओके, अभी हमने दो ही डिजीज किया है, सिर्फ टाइफॉइड न्यूमोनिया और कॉमन कोल्ड, तो उसके हार्डली 5 क्वेश्चन होंगे, ज्यादा नहीं है, पर सारे जब हो जाएंगे कंप्लीट डिजीज, अभी मलेरिया करना है, एमोबियासिस करना है, ओके, फिर एक एस्केरेसिस करना है, ओके, तो वो बाद में बेटा हम लेंगे। क्या हुआ वंश, शू कर रहे वंश? हूँ प्ले नहीं करता। तो कहीं करना बेटा, कौन? हाँ सर। हाँ, ओके, तो नतांश क्या बैठो जाए? मन लागे कि स्लीपर कोच में बैठो है, कोई बस में पासे भारी हुआ है, हैं स्लीपिंग कोच में बैठो जाए? पोजीशन तो बद्दा नहीं रही है से ने? ओके, चलो बेटा, शैल आई फिनिश दिस लेक्चर हियर? ओके, बाय बेटा।